ज्यादातर एआई वीडियो टूल्स सिर्फ विजुअल्स पर ध्यान देते हैं। पिका ने कुछ अलग ऐड किया। आप स्पेसिफिक साउंड इफेक्ट्स टाइप कर सकते हो, फुटस्टेप्स, एक्सप्लोजन्स, रेन, और ये उन्हें अपने आप जनरेटेड क्लिप में डाल देता है, एग्जैक्टली एक्शन के हिसाब से। ये किसी भी ऑब्जेक्ट को एग्जिस्टिंग वीडियो के अंदर बदल भी सकता है, सिर्फ डिस्क्रिप्शन से। कोई ग्रीन स्क्रीन नहीं, कोई मैनुअल मास्किंग नहीं। हर महीने फ्री क्रेडिट्स मिलते हैं एक्सपेरिमेंट करने के लिए। क्रिएटर्स रोज इससे क्विक सोशल एडिट्स बना रहे हैं। टूल का नाम है पिका एआई।